एक चिड़िया की 6 बातें। जय श्री महाकाल मित्रों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल हिंदू ज्ञान गंगा में। मित्रों, आज हम एक कहानी शुरू करने जा रहे हैं जिसका शीर्षक है एक चिड़िया की 6 बातें। एक चिड़िया की इन 6 बातों को आपने समझ लिया और आपने अपने जीवन में यदि इन्हें उतार लिया तो मेरा वादा है आपसे, आप कभी भी धोखा नहीं खा सकते। दोस्तों, कौन सी हैं वो 6 बातें, यह जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक। चलिए बिना समय गंवाए शुरू करते हैं। मित्रों, काम्पिल्ली राज्य में एक ब्रह्मदत्त नाम का राजा रहता था, जिसके महल में एक बुलबुल नाम की चिड़िया रहती थी, जो राजा के प्रेम स्नेह के कारण महल को छोड़कर कहीं नहीं जाती थी। उस चिड़िया ने अपना घोंसला भी महल में बनाया था। एक दिन राजा के यहाँ पुत्र का जन्म हुआ। उसी समय चिड़िया के अंडे से भी एक बच्चा निकला। वह चिड़िया अपने बच्चे व राजा के बच्चे को एक समान प्रेम करती थी। एक दिन जब चिड़िया बाहर घूमने गई तो राजा के पुत्र की दासी ने उस चिड़िया के बच्चे को घोंसले से निकाल लिया और राजा के बेटे को खेलने के लिए दे दिया। अब उस राजा के बच्चे ने, छोटे से बच्चे ने क्या किया, उस चिड़िया के बच्चे को कसकर पकड़ा, जिसके कारण उस चिड़िया के बच्चे की मौत हो गई। जब चिड़िया दाना चुगकर वापस आई और उसने देखा कि उसका बच्चा तो मर गया है, चिड़िया बहुत रोने लगी, विलाप करने लगी। यह सब देखकर राजा को भी बहुत दुख हुआ कि यार ये क्या कर दिया मेरे बच्चे ने। लेकिन एक माँ ही जानती है उसके बेटे से बिछड़ने का दर्द। चिड़िया ने गुस्से में आकर राजा से कहा और चिल्लाई, अरे दुराचारी, तूने अपने बेटे को मेरे बच्चे का खिलौना बनाकर दे दिया और देख, तेरे बच्चे ने उस मासूम की जान ले ली। तू तो सनातनी है, सनातन धर्म को भी नहीं जानता। तू कैसे भूल गया इस शरण में आए हुए की, भूख से व्याकुल की और शत्रुओं द्वारा पीछे किए जाने वाले लोगों की और लंबे समय तक अपने घर में रहने वालों की सदैव रक्षा करनी चाहिए। जो मनुष्य इनकी रक्षा नहीं करता वह निसंदेह नरक में जाता है। इतना कहकर चिड़िया ने अपने पंजों से राजा के बेटे की दोनों आंखें फोड़ डाली और आकाश में उड़ गई। अपने बेटे की दोनों आंखें फूटी हुई देख राजा को चिड़िया पर बहुत गुस्सा आया, परंतु उसने यह सोचकर अपने आप को सांत्वना दी, खुद को शांत कर लिया कि यार, मैंने तो सिर्फ अपना बेटा खोया है, इस चिड़िया को देखो। मैंने तो सिर्फ अपने बेटे की आंखें खोई, इस चिड़िया को देखो, इसने तो अपने पूरा बेटा ही खो दिया, तो इसका दुख ज़्यादा है मुझसे। राजा अपना गुस्सा शांत करके चिड़िया से बोला कि हे चिड़िया, जो तूने किया वो सही किया। अब एक काम करते हैं, पहले की भांति हमारे इस महल में आकर तुम रहो। मैं चाहता हूँ कि तुम्हारा और मेरा प्रेम पहले की भांति बना रहे। चिड़िया कहने लगी, महाराज, मैं भली भांति तुम्हारे प्रेम को जानती हूँ। तुम्हारे पुत्र को अंधा करके मैं तुम्हारी अपराधी हो गई हूँ, इसलिए मैं तुम्हारे महल में नहीं रह सकती। कहते हैं दोस्तों, बहुत बड़ी बातें ध्यान रखिएगा। खोटे मित्र, खोटे राजा, खोटे बंधुजन, खोटे देश और खोटे पुत्र और साथ ही खोटी भार्या अर्थात पत्नी को दूर से ही त्याग कर देना चाहिए, क्योंकि हे राजन, खोटे मित्र से प्रेम नहीं होता, खोटी भार्या से सुख नहीं मिल सकता, खोटे पुत्र कभी भी पिंडदान नहीं कर सकते और खोटे राजा से न्याय की अपेक्षा नहीं की जा सकती। कुमित्र पर भला विश्वास कैसे किया जा सकता है? कुदेश में जीना भी संभव नहीं है और खोटे राजा से तो हमेशा भय बना रहता है और ऐसे राजा से न्याय की कोई उम्मीद भी नहीं कर सकते। जो मनुष्य अपराधी पर विश्वास करता है वह अनाथ और दुर्बल मनुष्य की तरह लंबे समय तक जीवित नहीं रह सकता। अविश्वासी का विश्वास कभी नहीं करना चाहिए, क्योंकि ऐसे लोगों पर विश्वास करने से जो भय उत्पन्न होता है वो जड़ को भी काट देता है। कहते हैं, मनुष्य बार बार के बेर से बचने के लिए अपने शत्रु को जीवित नहीं छोड़ता, क्योंकि शत्रु को
अग्नि को और ऋण को यदि थोड़ा सा भी छोड़ दिया जाए ना, तो ये फिर से इकट्ठा होकर बढ़ने लगते हैं। इसलिए इनके शेष को भी शेष नहीं छोड़ना चाहिए। यदि शत्रु आपके साथ एक बर्तन में एक आसन पर बैठकर खाना खा रहा है, तो भी वह हो सकता है कि अपने पिछले बैर को ही याद करता रहता है। दोस्तों, शत्रु के साथ संबंध करके भी उस पर विश्वास नहीं करना चाहिए, क्योंकि इंद्र ने अपने दामाद पुलोमा को युद्ध में मार डाला था। जो मनुष्य मन में बैर को छुपाकर मीठी मीठी बातें करता है, ऐसे मनुष्य के पास हमें कभी नहीं जाना चाहिए, क्योंकि हिरण कभी भी शिकारी के पास नहीं जाता है। जैसे बढ़ती हुई नदी एक वृक्ष को उखाड़ फेंकती है, ठीक उसी प्रकार से शत्रु भी अपने शत्रु को खत्म कर देता है। यदि शत्रु की उन्नति पाने से आपको लगता है कि आप भी उन्नत हो गए हैं, तो ऐसा कभी भी हमें विश्वास नहीं करना चाहिए। जो मनुष्य अपने जीवन में इन बातों का ध्यान रखता है, वह कभी भी अपने शत्रु से धोखा नहीं खा सकता और वह सदैव खुशी रहता है। वह अपने जीवन में हमेशा प्रगति करता है। दोस्तों, इस वीडियो से आपने क्या सीखा, कृपया कमेंट सेक्शन में अपनी राय रखना ना भूलें। और यदि यह वीडियो आपको पसंद आई तो लाइक करना ना भूलें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को बटन को दबा लें, क्योंकि भविष्य में आने वाली और भी ज्ञानवर्धक कहानियाँ आप तक पहुँचती रहे। धन्यवाद मित्रों। जय श्री महाकाल। राधे राधे। जय हिंद। भारत माता की